পাওয়া যাবে? পাওয়া যাবে? আমার সামনে বোর্ড, গুয়াহাটি 348, টেঙ্গা 25, তেজপুর 162 এবং বোমডিলা 3 কিলোমিটার। তো দিরাং থেকে বোমডিলা, আমরা প্রায় বোমডিলা পৌঁছে গেছি এবং বোমডিলা থেকে আস্তে আস্তে অপূর্ব সুন্দর এই প্রকৃতি, তার সাথে অরুণাচলের যে ভালোবাসা সেগুলো আছে। তো এই অরুণাচল থেকে আমরা যে ফিরছি, আমরা ফিরছি যে রুটটা নিয়ে সেটা হচ্ছে তাওয়াং, দিরাং, বোমডিলা, ভালুকপং, তেজপুর থেকে কোচবিহার। তো এই রুটটার উপরে আমরা ফিরছি। এখান থেকে এখনও তেজপুর প্রায় 162 কিলোমিটার মতো দূর। কিন্তু ভাই, এখানকার যে প্রকৃতি সেটার একদম প্রেমে পড়ে গেছি ভাই। অরুণাচলের ছোটো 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 জায়গা, ছোটো ছোটো ঘর বাড়ি, আর তার সাথে এখানকার যে প্রকৃতি তা অপূর্ব। তো চলুন আমরা এইভাবে বাড়তে থাকি। আজকে রাস্তার ভিডিও করছি না, আমি জাস্ট কোন পথে ফিরছি সেটুকু বলার চেষ্টা করছি এবং বারবার সেগুলোই বলছি। এবার বোমডিলা গিয়ে টিফিন করব, তারপর কথা হবে আবার নেক্সট কোনো জায়গাতে। এই যে সামনে আমার এক্সপালস দাঁড়িয়ে আছে আর দাদা চলে আসছে। বোমডিলাতে আগের দিন যাওয়ার সময় এই চন্দন টি স্টল এখানে টিফিন করেছিলাম, খুব ভালো মানের টিফিন বানাই, একদম গরম গরম পুরি সবজি। এটা একদম বোমডিলার বাজারের কাছে, এই দেখুন গরম ঘুগনি হচ্ছে একদম বাঙালিদের মতো। তো আমি সবাইকে রিকোয়েস্ট করবো, যারা আমার এই ব্লগটা দেখছেন এবং অরুণাচল প্রদেশ আসবেন, তারা অবশ্যই এখানে এসে টিফিন করবেন। একদম সেন্টার পয়েন্ট, হ্যাঁ সামনেই একটা মাঠ আছে, ট্যাক্সি স্ট্যান্ড। তোমাদের বসে বসে চায়ের আর স্বাদ আস্বাদন করছে, চাটা ভালো। এটা চিনি ছাড়া বললে করে দিতে না, বানাতে হবে, বানাতে হবে। ও, বোমডিলা থেকে বেরিয়ে গেলাম। বোমডিলাতে শান্তনুদা অনেকক্ষণ গল্প করলো, এক জায়গায় বসে বসে পরিচিত হয়ে গেছিলো আগে আর কি, আমিও ছিলাম সেখানে। তো তারপর সেখান থেকে বেরোতে বেরোতে এখন বেলা 2টো বেজে গেল। আমরা যে কখন পৌঁছাবো এরকমভাবে চললে আমাদের মনে হয় 7 দিন লাগবে কোচবিহার পৌঁছাতে। সকাল থেকে এখনও পর্যন্ত মাত্র 40-45 কিলোমিটার রাস্তা আমরা রাইড করেছি। এখান থেকে তেজপুর, তেজপুর থেকে অনেকটা দূর, এখন 4 ঘন্টা লাগবে তেজপুর। মানে তেজপুর পৌঁছাতেই আমাদের সন্ধ্যা 6টা বাজবে। বুদ্ধিস্ট মঙ্ক, আজকে আমি সারা আসার ফেরার পথে কোনো রকম ভিডিও করিনি, একদম আরামসে আসছিলাম যাতে কোনো রকম অ্যাটেনশন আমাকে না দিতে হয় রাস্তার প্রতি, ক্যামেরার প্রতি, মোবাইলের প্রতি। এখন মনে হলো না একটু ক্যামেরাটা লাগাই, আবার কবে আসবো না আসবো এসব রাস্তায়, সেই কারণে। শান্তনুদা কি সুন্দর কর্নারিংগুলো করছে। এখন ঠান্ডাটা অনেকটা কমে গেছে, আমরা প্রায় অনেকটাই নিচে নেমে চলে এসেছি। তো ব্যাগ একদম পুরো লোড, বসার জায়গা পর্যন্ত হচ্ছে না আমার। যদি তোমরা কেউ
তাওয়াং আসতে চাও এবং বোমডিলাতে নাইট স্টে করো তাহলে একটা খুব ভালো হোটেল আমি বলে দেবো, আমি তার ছবি দিয়ে দেবো তার কার্ডের। খুব ভদ্রলোক, এত ভালো মানুষ, আর খাবার দাবার এত ভালো, শুধুমাত্র আমার কথা বললেই উনি অন্তত 400-500 টাকা রেট কমিয়ে দেবে। শুধু আমার ছবিটা একবার দেখালেই হবে। আর রুম অসম্ভব সুন্দর, যেমন খাবার দাবার সেরকম রুম, আর ব্যবহার তো একদম ভালো, মানুষ হলে যেরকম ব্যবহার হয় আর কি সেরকম মানুষ। পয়সা তো সবাই নেয়, কিন্তু তার যে আন্তরিকতা হৃদ্যতা এটাই থেকে যায় লাস্ট অব্দি। এদিকে পাহাড়, এদিকে বোমডিলা, আমার সামনে শান্তনুদা, সুন্দর প্রকৃতি, সুন্দর রাইড। আমাদের রাইডের সব চাইতে বড় বিশেষত্ব হচ্ছে আমাদের কোনো টার্গেট নিয়ে আমরা ওইরকম চলি না। এটা একদিকে ভালো একদিকে খারাপ, প্রচুর ছুটি আমার এখন, শান্তনুদারও তাই, আমরা দুজনেই প্রচুর ছুটি চলছে, স্কুল খুলতে দেরি আছে, অত চাপ নাই, নিজেকে পুশ করি না কখনো। ও শুকনো পাতাটা এসে গায়ে লাগলো। সেদিনকে প্রায় সন্ধ্যে সন্ধ্যে এই রাস্তাগুলো এসেছিলাম, এই রাস্তার যে সিনিক বিউটি সেটা বুঝতে পারিনি। আজকে একদম পুরো ফরেস্ট ফরেস্ট ফিলিং। গা 17 কিলোমিটার্স, আজকে আবার আমাদের সেই ওয়াটারফলটার সঙ্গে দেখা হবে, নাম না জানা সেই ওয়াটারফলটা, নাম তো আছে কিন্তু জানি না আমরা। ছুনে সে তেরে হাতে রে হাতে রে ফিকির তো কো রঙ্গ লগে তেরি দিশা মে ক্যুঁ চলনে সে মেরা প্যারো কো পঙ্খ লগে হে বস ইউহি হামকা। জুয়ানিয়া তেরি ছুটি ভি সচ লাগে তু মেরা কোই না হোকে ভি কুছ লাগে, তু মেরা কোই না হোকে ভি কুছ লাগে। শান্তনুদা কন্ডারিং করছে আবার, সুন্দর সুন্দর। পতঝর কে মৌসম নে ভি রঙ্গি চরারো জেসি হর তু ফুল ঝরিও জেসে তিহারো জেসি চন্দা ভি দিওয়ানা হে তেরা করতে হে তুঝসে সারি শৈলিয়া কাজল কি সিয়াহিশ লিখি হে তুনে জানে কিতনা কি লাভ স্টোরিয়া।
केसरिया तेरा इश्क है प्यार, रंग जाऊँ जो मैं हाथ लगाऊँ इन बीते सारा तेरे इश्क में। টমেটোর এখানে প্রচুর টমেটো হয়, ছোট্ট ছোট্ট বাড়ি অরুণাচলের। তিঙ্গা ভ্যালি, এখানে একটা ব্রিজ ক্রস করতে হবে, তিঙ্গা ব্রিজ, দেন উই আর এন্টার্ড দ্য তিঙ্গা ভ্যালি। ও না, এই ব্রিজটা আমাদের জন্য না। গাছে ফুল ফুটে আছে, এটা একটা ছোট্ট মনস্ট্রি। রোড ফির লে আয়া দিল মজবুর ক্যা কিজে রসনায় রহন দূর ক্যা কিজে দিল কহ রহা হে তুসে মকম্মল কর ভি আও এ জো বাত বাকি হো জো অধুরি সি ইয়াদ বাকি হো জো অধুরি সি ইয়াদ বাকি হতে হাজ হম কবুল ক্যা কিজে। তুষে মকম্মল কর ভি আও ও জো অধুরি সি ইয়াদ বাকি হ্যায় ও জো অধুরি সি বাত বাকি হ্যায় ও জো অধুরি সি বাত বাকি হ্যায়। এটা না, এটা না, এটা না, তেজপুর ইধারে না স্যার।
भालुकपंग जाएंगे, भालुकपंग, भालुकपंग तो इधर होगा। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। अब इससे पहले सितारों में बस रही तू कहीं, तुझे जमी पे आया मेरे लिए, बुलाया गया है मेरे लिए। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, ख्यालों में तुम एक दिन मिलो मुझे कहीं पे गुम, शायद जो तुम न हो तो होंगे हम नहीं, जो तुम न हो तो होंगे हम नहीं, न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं, जो तुम न हो रहेंगे हम नहीं, जो तुम न हो तो होंगे हम नहीं, न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं। फिर भी सवाल करके के गुजरना मेरी तरफ से, बिन काम काम करना जाना कहीं हो जाए, तेरी तरफ से ये कोशिश तो होगी कम नहीं, ये कोशिश तो होगी कम नहीं, न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं, जो तुम न हो तो हम भी हम नहीं, जो तुम न हो तो हम भी हम नहीं, न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं। ये था अरिजीत के लिए मेरी तरफ से, ये बाइक राइड करते करते ये सॉन्ग, ये डेडिकेटेड टू अरिजीत सिंह। अरिजीत इज ऑब्वियसली वेरी फेमस सिंगर इन इंडिया, नॉट ओनली इंडिया, इट्स ऑल ओवर वर्ल्ड, बिलियन सब्सक्राइबर्स, बिलियन फॉलोअर्स, दे डिजर्व, ही डिजर्व एक्चुअली, हिज सॉन्ग एंड हिज वॉइस इज जस्ट अमेजिंग, ऑल द ह्यूमैनिटी लव हर्स वॉइस, एंड बाई दिस रिगार्ड आई try to sing the Arijit Singh song. Arijit is my brother of my district, so
ওকে থ্যাংক ইউ অরিজিৎ, কিপ ইট অন, কিপ ইট আপ। चिंगारिया ए जो मेरे सीने में है दफन, तुझको मिला करके ना मिल जाऊं, तेरा नजारा देख मेरा बदन, सब कुछ तेरा के फना जाऊं मैं। ओ देवा देवा, ओ देवा देवा, नमः नमः नमः। महसूस तुझको मैंने किया जब तूने छुआ, ओ देवा देवा, ओ देवा देवा, नमः नमः नमः। आवाज दे तू है हवाओं का झोंका, मैं आग हूँ तू है जग है राग हूँ। आवाज दे बहक रहा था तेरे सुना करके मेरा बदन, सब कुछ तेरा होके फना कर दूँ। ओ देवा देवा, ओ देवा देवा, नमः नमः नमः। ये भी अरिजीत के लिए है। हमारे लिरिक्स तो हमें पता नहीं, हम तो सिर्फ गान सुन लेते हैं लेकिन इतना ध्यान से तो नहीं सुनते हैं, सो इसीलिए इसका लिरिक्स तो हमें ठीक से पता नहीं। और क्या है भैया, हम खुशी के लिए गाते हैं तो खुशी से ही सुन लो, थोड़ा भूल तो होगा, भूल चुक बहुत है, भूल चुकी है असल में ये। लेकिन जो गा जो सॉन्ग हम कर रहे हैं ये पूरा दिल से है, तो सॉन्ग है दिल से लेकिन बाकी सब तो गलत है। और जाता तो कुछ नहीं, तुम नहीं तुम्हारे साथ ना तो ठीक जाएगा ना गलत, जाओगे तो खुशी से जाओ, जिधर भी जाना है, जिधर से आना चाहते हो, जिधर जाना चाहते हो, सिर्फ खुशी और खुशी में जाओ, यही तुम्हारे साथ जाएगा। ये तुम्हारा साथ आया था, ये तुम्हारा साथ जाएगा और बाकी सब बेकार। चलो फिर से ये मार्केट वाली रोड, ये तो हमें अच्छा नहीं लगता, कैमरा ऑफ कर देते हैं। मार्केट में बहुत सारी सब्जियाँ, ब्रोकली, गोभी, चिकन, बीन्स, बहुत सारे पोटैटो, वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स, टमाटो, ग्रीन चिलीज, एवरीथिंग इज हेयर। एंड वी आर गोइंग टू भालुकपोंग। यहाँ पे सभी आर्मी वाला है, सभी आर्मी का ये टोटल मार्केट चलता है आर्मी से। यहाँ पे जितना भी लोग देखो सब आर्मी वाला है। ये हमारा देश के लिए इस ठंड में मौसम में भी यहाँ पे पड़ा रहता है। सॉरी काल से मैं सॉरी। ओ क्या ब्यूटीफुल फ्लावर्स, नाम तो हमें पता नहीं लेकिन नाम से क्या, नाम भी एक कोडिंग है। जो ब्यूटी है वो ब्यूटी है, तो ब्यूटी के पीछे वो जो है उसको हम महसूस कर सकते हैं। नाम पता भी नहीं और याद रखने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं, इन्फॉर्मेशन हो जाता है अगर नाम जान लेते हैं तो कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाता है, ये ज़रूर है, लेकिन उसके साथ उसका खूबसूरती कोई अटैचमेंट नहीं है।
तो फिर से शांतनु आगे है मैं पीछे, और चल रहा हूँ भालुकपंख के दिशाओं में। इतने सारे वादियाँ, ये मौसम, ये रोड और ये राइड, ऑल दिस काइंड इट इज मेल्ट एंड इट्स मेक द ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस ऑफ माई लाइफ। यहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ पे टिप्पी 73 किलोमीटर्स, तेजपुर 136, भालुकपंग 78, बलीपरा 114, एंड वी आर गोइंग टू भालुकपंग होके तेजपुर, एंड उसके बाद देखा जाएगा कि हम कहाँ पहुँचते हैं कहाँ नहीं, वो तो बाद में। फिर से ये बात मैं बताना चाहता हूँ कि हम चाहते हैं आज ही हमारा घर घुस जाए, लेकिन सब कुछ मेरे हाथों में नहीं होता है। मेरे क्यों, किसी के हाथ में ख्वाब सब कुछ नहीं होता है। अगर हमारा तबीयत ने साथ दिया, हमारे मूड ने साथ दिया, तो जरूर साथ दिया तो ज़रूर हम पहुंच जाएंगे आज घर पे। बहुत दूर है यहाँ से, लगभग 500 किलोमीटर से ऊपर ही होगा, लेकिन हम जाएंगे, कोशिश तो ज़रूर करेंगे। या नहीं जा पाए तो होटल में रह जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ देर पहले मैंने बोला था कि हमारा छुट्टी है और हम छुट्टी से ऑफिस का इतना जल्दी भी नहीं है तो घर जाएंगे। हाँ, एक बात ज़रूर है कि हमारा बेटी है, तो हमारा बेटी के लिए थोड़ा एक पिता होने के नाते जो होता है वो तो है, बहुत मिस करते हूँ बीवी बच्चों को। हम जब ये रूट पे राइड कर रहे थे तो बहुत सारे लोग ने हमको देखते हैं और पूछते हैं कहाँ से हो, किधर जाओगे, कैसे लगता है, ऐसे ही घूमते हो, तो हम ये उसको समझने नहीं पाते हैं कि भैया, ये समझा नहीं सकते हैं कि भैया हम उस तरह का राइडर नहीं है, ये हमारा बिजनेस नहीं है, ये हमारा क्या बोले, ये हमारा पैशन है। हम लोग तो ऐसे ही लोग हैं ना, हम जब काम करने के लिए जाते हैं तो तब हम तो नहीं, वो हम नहीं हर पल नहीं बोलना चाहते कि हम हमारा काम के बारे में चलो स्किप कर दो। तो हम जब हम तो एक आदमी की तरह ही है, और आदमी तो है, आदमी की तरह क्यों बोलूँ, तो आदमी है। हमारा ड्रेस, जो हमारा जो राइडिंग जैकेट, राइडिंग गियर्स, इससे उसको ये लगता है कि हम राइडिंग करते हैं। भैया आएगा कहाँ पैसा, ये भी तो सोचो। यूट्यूब से, फेसबुक से हर बंदा, हर इंसान पैसा नहीं कमा सकते हैं। हम उस लोगों से है जो पैसा नहीं कमा सकते हैं, लेकिन हमारा धंधा ही नहीं है वो। हमारा धंधा ही कुछ अलग सा है ना, हम खुश रहना चाहते हैं, हम खुशी के लिए घूमते हैं, हम खुशी के लिए इधर उधर जाते हैं। हमारा थोड़ी काम है कि हम ये वैली भी बहुत सुंदर है। आने का दिन तो इसका कोई वीडियो नहीं है, क्योंकि तब अंधेरा हो गया था, तो अंधेरे में तो ये सब नहीं दिखता है कुछ, सब नहीं दिखता है कुछ, सिर्फ रोड ही दिखता है। लेकिन आज मौसम पूरा साफ है और बिल्कुल दिखाई दे रहा है। रोड का कंडीशन देखो, ये एक बात मैं बार बार बोल रहा था कि रोड बहुत अच्छा है अरुणाचल का। इस BRO ने जो रोड बनाया ना, ये सैल्यूट है सर, सैल्यूट है। अरुणाचल का जो रोड है ये बिल्कुल चकाचक रोड है। इतना ऊपर, इतना पहाड़ी खराई में इतना सुंदर रोड BRO ने बना दिया है सिविलियन के लिए और उसके लिए। देखो ये सब ट्रेडिंग चल रहा है इसका, और क्या, शांतनु दा ने
थोड़ा स्लो कर दिया था। हम लोगों का बीच में एक कम्युनिकेशन है, कोई किसी का लुकिंग ग्लास से नहीं जाएगा। अगर तुम भी इस तरह का राइड करते हो किसी के साथ ग्रुप में, तो सीधा सीधा किसी को किसी के लुकिंग ग्लास से बाहर नहीं आना चाहिए, इसमें फ़ायदा है बहुत। संतुमदा ने हमको बोल दिया था पहले से कि तुम हर पल और हम भी दोनों किसी का लुकिंग ग्लास से बाहर नहीं जाएंगे, ठीक है। चलो लुकिंग ग्लास के जब ही देख लेता है कि लुकिंग ग्लास से थोड़ा दूर चला जाता हूँ तब स्लो कर देता है, और जब भी नज़दीक आ जाता है वो घरेटा कर स्पीड पकड़ना लगता है। तो इस कम्युनिकेशन से क्या होता है, हम दोनों एक साथ चलते हैं हर पल, तो हमारे पास इंटरकॉम नहीं है। इंटरकॉम होने से ये अच्छा हो जाता कि हम बहुत सुंदर तरीके से कम्युनिकेट कर लेते थे बहुत दूर से, एक रेंज की थी। हर पल इस वर्ल्ड में सबका एक लिमिटेशन है, उस लिमिटेशन से इंटरकॉम का भी एक लिमिटेशन है, और उस लिमिट के रेंज से ये कम्युनिकेट हो जाता, लेकिन यह सबसे अच्छा तरीका है भाई, सस्ता वाली है और बिल्कुल सीधा है। ये स्कूल का बच्चा है, आर्मी का स्कूल, देखो किस तरह का बच्चा है ये। फ्री ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ भी मिलता है इसको, सब कुछ मिलता है। फिर से सैल्यूट इस आर्मी वालों को जो हमारा देश के लिए घर से परिवार से बहुत दूर रहता है, बहुत एंटी वेदर में भी ये रह लेता है, इसके लिए फिर से सैल्यूट। ये हमारा देश की को देखो जरा, बाइक ऊपर से लगा दिया है, एक्सीडेंट होने से क्या होता है। तो रोड सेफ्टी भी करते हैं ये लोग, बीआरओ रोड भी बनाता है और देश का सुरक्षा भी देता है, पढ़ाई भी कर लेता है, टेक्नोलॉजी में रिसर्च भी होता है, सब कुछ होता है। ये खुद ही एक अलग तरह का चीज़ है। हमारा लाइफ ना इस तरह का होना चाहिए था, हम ये पहाड़ में जंगल में रह लेते देश के लिए, लेकिन ज़िंदगी में सबको सब कुछ सबके लिए नहीं है। दिखा नहीं, अगर दिखता तो बहुत बढ़िया रोड है। इस रोड से जाते हुए हम लोग चलो बहुत बहुत कुछ बोल लिया, इसको देखो देखा लोगों, बच्चा लोग ने इसका अंदर में भी एक राइडर है, और वो इसीलिए सभी राइडर को प्यार करते हैं, इसी तरह से हम भी करते हैं, लेकिन छापरी बाइकर को हम नहीं प्यार करते। और ये बहुत सारा राइडर है जो छापरी है,
बहुत ज़ोर से बाइक फिराता है, बाइक घुमाता है, इस तरह का स्टांट करता है, ये रेसिंग करता है। इसके वजह से हमारा सोसाइटी में एक नेगेटिव सा इम्पैक्ट फैल जाता है और हमें लगता है ज़िंदगी में कुछ करना है ना तो सोसाइटी के लिए ऐसा कुछ करो जो सबकी भलाई के लिए हो। अगर एक भी बंदा तुमको देखकर इंस्पिरेशन से कभी भी इस तरह का कुछ ना करे तो वही सबसे बड़ा सक्सेस है लाइफ के लिए। मैंने बहुत बात कर ली आज, कितना बहुत सारी बातें कर ली। शांतनुदा का बाइक না আজকে বেশ ভালোই লাগছে, কারণ এর আগের দিন তো অন্ধকারে এসেছিলাম, আজকে তো সেরকম নেই। হ্যাঁ দারুণ, আর টোটালটা ভিডিও হয়েছে। ये रोड थोड़ा उबर खबर है।